Hello, welcome to the channel. Let's start the today's session. The topic for today is finding the best or optimal solutions. In the previous videos, we have learned how to find the initial basic feasible solution, that is, which we have done using three methods, that are least cost Chell method, Vogel's approximations method and Northwest corner method. In today's video, I have taken an example and I have solved this example with the help of VAM method, and the total cost I am getting is ₹565. As you all know how to solve a matrix by using VAM's method. If you don't know about it, you can go back and watch my previous video. Okay, let's start with it. When I have solved this problem with VAM method, the allocations I am getting are like this. At the 8, I am getting the allocation of 5. At 4, I am getting the allocation of 25. When I calculate all this, I am getting the solution as ₹565. As you all know, the VAM method will always try to provide us with the best solution among the three methods. Now, let's move further and try to find out the optimal solution. Let's start with stepping stone method. Now, in this method, what we are going to do is, we are going to find the unallocated cells first, okay? Like 9, 5, 3, 8, okay? We have 4 unallocated cells in our matrix. As you all know, we are provided with ₹565. This is the total cost, total transportation cost, which I have got from the VAM's method, okay? Now, in order to modify it, I have to check each and every unallocated cell also. I have to put some value here and then check whether that value is going to enhance our solution or not. If it is going to enhance our solution, that is, if it is reducing our transportation cost, that is of ₹565, then it is okay. Okay? That is okay. If it is not enhancing our transportation cost, that is, it is not reducing our transportation cost, then we have to let it go, that is, we have to move further and check another unallocated values, that is, unallocated cells. Okay, at the very first position, what we are going to do is, we are going to find the value, that is, we are going to allocate one each allocate one in empty cells and compute the additional cost. Now, what we are going to do is, we are going to allocate one in this cell. Okay, let's start from here. We are going to allocate one in this cell, then we are going to calculate the additional cost. If it is giving some positive result, then that means our already result 565 is best one. Because if it is in positive, then it will be going to increase our transportation cost. We have to go with the values that are providing us the negative result, because that are going to decrease our transportation. See what I am saying? Now let us allocate positive one here. Okay. Now if I allocate, let me write it for you. For first row, second column, production cost. First row, second column, production cost. Okay. Now I am going to, as I have already written here, allocate one in empty cell. I have written allocated one to this cell. Now what is the effect of this one? This one is going to increase our supply by 1. That is, it would be becoming 41. And it is also going to increase our demand by 1. That is, it is going to increase it by 1. It will be becoming as 31. Now, we can't do that. We have to balance the demand and supply cost, okay? Because we are working with balanced transportation problem. Now, if I am increasing it by 1, then what can I do to make it balanced? I can either reduce it to minus 1 or I can reduce it to minus 1. Okay? I will be reducing this to minus 1. Now, it has again become 40. This one is balanced. Now, the trick here is, we have to work with only those allocations
only those cells where the allocations has been made. हमको उन्हीं सेल्स में काम करना है जिनमें हमने एलोकेशंस कर रखी हैं, जैसे कि यहां पे हमने एलोकेशन कर रखी है, यहां पे एलोकेशन कर रखी है, यहां पे कैलकुलेशन कर रखी है, यहां पे एलोकेशन करके रखी है. इनके अलावा जो अनएलोकेटेड सेल्स हैं उनमें हम काम नहीं कर सकते. वी हैव टू मेक अ लूप, वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम दिस सेल एंड कम बैक अगेन टू दिस सेल बाय जस्ट विजिटिंग द एलोकेटेड सेल वैल्यूज. वी कांट गो थ्रू द अनएलोकेटेड सेल वैल्यूज. वी आर आई कैन मूव फ्रॉम हियर टू हियर, फ्रॉम हियर टू हियर, हियर टू हियर. Then I can again come back, but I can't go from here, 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 because there is no allocation given. Okay. Now let us try to solve it first. Then in the next step, now it has become 439. You can see 35 minus 1 is 34, and you, if you will calculate it, it has become 39. It is not unbalanced. Now what I am going to do is I am going to give it 1. It varies accordingly. Okay. You can see respectively we are going to plus 1, minus 1, plus 1, minus 1. Okay, in all the problems it is going to be like that. Every time we have to solve this question, in the first cell we are going to increase the value by 1, फिर उसके बाद हम next cell में हम minus करेंगे, फिर plus करेंगे, minus करेंगे, plus करेंगे, minus करेंगे, plus करेंगे, minus करेंगे, plus करेंगे. तब तक करते जाएंगे जब तक हम अपने जहां से हमने जिस कॉलम से स्टार्ट किया था वहां पे नहीं पहुंच जाते. ओके, चलो अब इसको देखिए. इन दिस नेक्स्ट स्टेप आई एम गोइंग टू डिक्रीज इट बाय माइनस 1. Why? Because it is already increased by 1, it has become 36, now I have to make it balanced. Ab main fix iski ek value kam kar dunga aur ye fir se 35 ban jayega. Okay, now what is the result? By using all these values we have started from here, then we have moved to here, then we have gone to here, then I have come back again to my original column. Okay, by using this I have made a loop. This is the thing we have to do for each unallocated column. Now let us calculate the production cost for first row, second row. What is the production cost here? Let us see here. For this positive one effect, what is the cost I am getting? I am getting 9. For this positive one, what is the effect I am getting? This positive one is giving me the additional cost of 9. Okay, I am going to write it as 9. Okay. In the next component, what is the value for this minus 1? For this minus 1, I am getting the additional cost of 7. Now I am going to write it minus, because I have already told you we are respectively going to make the changes. Positive, negative, positive, negative. Positive, negative, positive, negative. Till when we are getting back into the same element from where we have started. Okay. Now it is minus 7. In the next step, what it is going to be? It is going to be positive. I have already told you. पहले minus आएगा, फिर plus आएगा, फिर minus आएगा, फिर plus आएगा. और यहाँ पे भी आप देख सकते हो. यहाँ पे हमारे पास क्या है? Plus 1. If it is plus 1, now what is the effect? This plus 1 is giving me the extra effect of rupees 6. That is 6. Okay? In the next term, it would be minus. And you can see here also. अब यहाँ पे फिर से minus आने वाला हमारे पास. अब ये minus का क्या effect पड़ने वाला हमें? इस minus की वजह से हमको additional cost पड़ेगी जो वो है 5 की. अब मैं इसको लिख दूंगा यहाँ पे 5. Now, if I calculate it, I am getting the result as 9 minus 7 is 2. 2 plus 6 are 8, 8 minus 5 is 3. Okay, it is a positive value. Okay, I am going to leave it, because if I allocate something at this cell, this is going to increase my value, that is, this is going to increase my result by 3. Okay, and I can't afford that, because it is already in best for. But I would like to increase the value by 3. Okay, I have to reduce this cost. If I can reduce this cost, then we are finding our optimal solution, otherwise this one is the best one. Okay, now this is going to increase our cost, I am going to leave this. Okay, let's move further and check out for this cell, this unallocated cell. Now we are going to check for this unallocated cell. Let me remove this. I have removed these values. Now what I am going to do, now I am starting with next unallocated cell is this one, second row, third column. Let us calculate for second row, second column, production cost. Okay, for second row, second column, it means ye wala element 3 ke liye main kya karunga, production cost check karunga, second row, second column. Same method, ab mujhe kya karna hai, I have to allocate positive 1, I have to allocate positive 1 to this cell. If I am allocating positive 1 to this cell, my supply is going to increase by 1. Now I have to balance it.
और बैलेंस करने के लिए मैंने क्या बोला, इस मेथड में हम सिर्फ उन सेल्स पे काम करेंगे जिन पे एलोकेशंस हो रखी हैं, यहां पे एलोकेशंस हो रखी हैं, यहां पे एलोकेशन हो रखी है, यहां पे एलोकेशन हो रखी है और यहां पे एलोकेशन हो रखी है, इन वालों के साथ मिलते ही हमको काम करना है, यहां से स्टार्ट करना है और वापस यहां पे पहुंचना है। किसको यूज करके? एलोकेटेड सेल वैल्यूज को यूज करके। इसको यूज कर सकता हूं, इसको यूज कर सकता हूं, इसको यूज कर सकता हूं, इसको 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 इसको, मैं अन एलोकेटेड वाली वैल्यूज को यूज नहीं कर सकता। बस यही ट्रिक हमको याद रखनी है और इट्स अ वेरी सिंपल मेथड, वेरी वेरी सिंपल मेथड। ओके, जस्ट लीव मी एंड सी हियर। नाउ व्हाट वी हैव टू डू, फ्रॉम दिस सेल वेयर वी कैन गो, आइदर वी कैन गो हियर और वी कैन गो हियर, वी हैव टू ऑप्शंस, लेट मी गो हियर, you like where you can move where wherever you like, because we have to just move through the allocated values. I have two allocated values, I can go anywhere, let me move here, main yahan pe gaya. ab dekh, chalo ispe jaane se pehle hum ek cheez check kar lete hain. ab maine iski value plus 1 increase kar di, to yani ki yahan pe 26 ho gaya. ab isko mereko balance karna padega, balance karne ke liye main unallocated cell mein se kya kar dunga, minus 1 kar dunga. ab ye balance ho chuka hai, ab respectively काम होगा, प्लस हुआ माइनस हुआ, अब फिर से प्लस होगा, अगेन वी आर गोइंग टू हैव अ माइनस, देन अगेन वी आर गोइंग टू हैव अ प्लस, देन अगेन वी आर गोइंग टू हैव अ माइनस। ओके, रिस्पेक्टिवली आपने फटाफट ये काम कर लेना, अभी मुश्किल आएगा लेकिन जब हम इसकी एक दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे देन इट इज द सिंपलेस्ट थिंग यू विल फाइंड। ओके, चलो अब हमने क्या करना है नेक्स्ट, आगे यहां से हमें अपना लूप देखना है। मैं यहां से इस वाले सेल पे गया, इस वाले सेल से इस वाले सेल पे गया, इस वाले सेल से इस वाले सेल पे गया, इस वाले सेल पे गया, यहां से यहां पे गया और यहां से मैं वापिस अपने स्टार्टिंग पोजीशन पे आ गया। दिस इज द थिंग वी आर डूइंग, जहां से स्टार्ट किया वहीं पे खत्म कर लिया। अब हम देखेंगे इन एक्स्ट्रास 1 से हमारी एडिशनल कॉस्ट कितनी बढ़ी है, हमको कितनी प्रोडक्शन कॉस्ट हमारी चेंज हो रही है। ओके, लेट अस सी दैट। जब मैंने यहां पे पॉजिटिव 1 लगाया तो इसके एडिशनल कॉस्ट मुझे कितनी पड़ी, 3, और इसके बाद मैं यहां पे गया, यहां पे माइनस आ गया, माइनस की मुझे कॉस्ट कितनी पड़ी है, -4, और फिर मैं ऊपर गया, यहां पे मैंने +1 किया, +1 की एडिशनल कॉस्ट कितनी पड़ रही है मुझे, 8, फिर यहां पे माइनस आएगा, माइनस वाले में -1 में यहां पे 7 आ जाएगा, फिर मैं नीचे आ जाऊंगा, देन व्हाट वी आर गोइंग टू सी इज दिस इज पॉजिटिव 1, इस पॉजिटिव 1 पे इफेक्ट क्या होगा, यहां पे प्लस आएगा, माइनस प्लस माइनस प्लस, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू यहां पे प्लस आ जाएगा, और इसका कॉस्ट इफेक्ट कितना पड़ रहा है, 6 का, मैं यहां पे 6 लिख दूंगा। फिर अगेन मैं यहां पे आया, यहां पे मुझे क्या पड़ रहा है, माइनस का कॉस्ट इफेक्ट पड़ेगा, रिस्पेक्टिवली काम होता है माइनस प्लस, तो अब मुझे क्या देखना है, यहां पे कॉस्ट इफेक्ट कितना आ रहा है, 5, मैं यहां पे 5 लिख दूंगा, और नाउ आई हैव अगेन रीच बैक टू माय ओरिजिनल सेल फ्रॉम वेयर आई हैव स्टार्टेड। ओके, लेट अस कैलकुलेट दिस ऑल्सो, 3-4 इज -1, -1 प्लस 8 इज 7, 7-7 इज 0, 6-5 इज 1। ओके, आई एम अगेन हियर गेटिंग अ पॉजिटिव वैल्यू, आई हैव टू लीव इट बिकॉज इट इज गोइंग टू इंक्रीज माई कॉस्ट बाय 1, आई डोंट वांट दैट बिकॉज ऑलरेडी आई एम गेटिंग द 1565, व्हाट इज द फन ऑफ गेटिंग डूइंग इट टू मेकिंग इट टू द 566। ओके, दिस वन इज बेस्ट, आई एम गोइंग टू लीव दैट, आई एम गोइंग टू रिपीट द सेम प्रोसेस अंटिल ईच एंड एवरी अनएलोकेटेड सेल वैल्यू इज विजिटेड वंस बाय मी एंड द लूप इज फॉर्म्ड। ओके, नाउ इन द नेक्स्ट स्टेप लेट मी रेज दिस एंड स्टार्ट विद अनदर अनएलोकेटेड वैल्यू। Let's see that. Now, what is the next allocated cell we have? We have this allocated. हमने इसको complete कर लिया, इसकी value calculate कर लिया. अब ये वाला हमारे पास next है. तो चलो अब देख लेते हैं. For second row, third value, second row, third column, production cost. We are going to find the production cost. प्रोडक्शन कॉस्ट फाइंड करने के लिए क्या करना है, एलोकेट 1 इन एम्प्टी सेल एंड कंप्यूट द एडिशनल कॉस्ट। मैंने इस सेल में क्या कर दिया, 1 एलोकेट कर दिया, चलो जी मैं इसमें क्या कर लेता हूं, 1 एलोकेट कर देता हूं। अब मुझे क्या करना है, इस सेल से स्टार्ट करना है और वापस इस सेल से आना है और यूज क्या करके जो भी हमने एलोकेशन कर दी है, आई हैव टू स्टार्ट इट फ्रॉम हियर देन कम बैक अगेन टू दिस सेल बाय विजिटिंग द एलोकेशन दैट आई हैव ऑलरेडी डन, वी कांट गो टू द अनएलोकेटेड सेल वैल्यूज। ओके, फ्रॉम हियर वेयर आई कैन गो, फ्रॉम हियर आई कैन गो बैक टू here, then I can go back to here, then here, and again I will be coming back. Okay, you can also see some other way if you find it. अब मैं क्या करना है, यहाँ पे प्लस वन इफेक्ट होगा, इसको बैलेंस करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे माइनस वन करना पड़ेगा, प्लस माइनस यहाँ पे प्लस करना पड़ेगा, यहाँ पे वापिस से माइनस करना पड़ेगा और रिस्पेक्टिवली मैं वापिस आ जाऊंगा। अब आप इनको कैलकुलेट करके देख लो, इनकी डिमांड और सप्लाई में कोई चेंज नहीं आएगा इन रिस्पेक्टिव प्लस और माइनस से। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, फिर से अपनी प्रोडक्शन कॉस्ट कैलकुलेट करनी है। प्रोडक्शन कॉस्ट करने के लिए फर्स्टली मेरे पास पॉजिटिव ही रहेगा,
तो पॉजिटिव मेरे पास क्या है, सबसे पहले आ जाएगा इस वन के लिए मेरी कॉस्ट कितनी बढ़ रही है, फाइव, पॉजिटिव का फाइव मैंने लिख लिया। नेक्स्ट मेरा माइनस आएगा, इस वन के लिए कितना इफेक्ट पड़ रहा है, सेवन का, मैंने लिख लिया। अब इस पॉजिटिव वन के लिए क्या इफेक्ट पड़ रहा है, एट का, मैंने लिख दिया। अब नेक्स्ट में मैं क्या देखूंगा, फिर से इस माइनस पे माइनस फोर वैल्यू हो रही है मेरी। अब देखना हमने ये है, जो भी हमारा सिंबल होगा उसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके अपने प्रोडक्शन कॉस्ट फाइंड करने के लिए हमने लिख देना, प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस, ऐसे ही हम चलेंगे, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करके देख लेते हैं, फाइव माइनस सेवन इज माइनस टू प्लस एट इज सिक्स, सिक्स माइनस फोर इज टू, ओके, दिस इज अगेन अ पॉजिटिव वैल्यू, आई डोंट नीड दैट बिकॉज इट इज गोइंग टू इंक्रीज माई सोल्यूशन वैल्यू, इसको हमको यूज करने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए हम इसको लीव कर देंगे। नेक्स्ट हमारे पास क्या रह गया, सिर्फ ये वाला सेट, हमने ये भी कैलकुलेट कर लिया, इसमें भी देख लिया हमको पॉजिटिव वैल्यू मिली, इसमें भी पॉजिटिव मिली, इसमें भी पॉजिटिव मिली, अब ये वाला सेट रह गया। लेट्स कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ बाय पुटिंग वन इन दिस सेल एंड सी इफ यू आर गेटिंग सम नेगेटिव वैल्यू और नॉट, ओके, लेट मी इरेज फॉर यू नाउ, लेट अस सी व्हाट इज द इफेक्ट इफ यू एलोकेट वन इन दिस सेल, ओके, लेट अस सर्च फॉर फॉर थर्ड रो फर्स्ट कॉलम प्रोडक्शन कॉस्ट, ओके, चलो। अब मैंने इसको मैंने एलोकेट कर दिया, नेक्स्ट स्टेप इज टू स्टार्ट फ्रॉम हियर, कम बैक टू दिस सेल एंड व्हाट वी हैव टू डू सक्सेसिव प्लस एंड माइनस इज वी आर गोइंग टू पुट इट इन अवर एलोकेटेड सेल वैल्यूज। अब मैं यहां से कहां जा सकता हूं, यहां पे भी जा सकता हूं, यहां पे भी जा सकता हूं, अब मेरी अपनी मर्जी है, मैं क्या करता हूं, मैं यहां से ऊपर चला जाता हूं और फिर यहां से, सॉरी यहां पे नहीं जाऊंगा मैं, यहां से मैं सीधा यहां पे चला जाऊंगा, यहां से मैं यहां पे चला जाऊंगा, यहां से मैं यहां पे चला जाऊंगा, एलोकेटेड सेल वैल्यूज है और यहां से मैं यहां पे आ जाऊंगा। अब मुझे क्या कैलकुलेट करना है, अपनी सेल वैल्यूज, आप सब जानते हो इफेक्ट्स क्या आने वाले हैं, प्लस वन, यहां से मेरे को माइनस वन, यहां पे प्लस वन, यहां पे माइनस वन, यहां पे फिर से प्लस वन, ओके। अब कैलकुलेट करके देख लेते हैं हमारी कॉस्ट क्या आने वाली है, कुछ इफेक्ट पड़ने वाला है कि नहीं, इसके लिए हमको क्या करना है, यहां से मैंने स्टार्ट किया, इस प्लस वन का क्या इफेक्ट मिल रहा है, एट के एडिशनल कॉस्ट मैंने लिख ली, फिर ऊपर वाले माइनस वन, यहां पे आएगा माइनस वन, सॉरी। अब इस माइनस से क्या फर्क पड़ रहा है, इस माइनस से हमको एडिशनल कॉस्ट मिल रही है एट की, मैंने इसको लिख लिया यहां पे माइनस। अब इस वाले प्लस वन से क्या मिल रहा है, हमको एक्स्ट्रा कॉस्ट पड़ रही है सेवन की, मैंने लिख लिया। अब इस वाले माइनस से क्या फर्क पड़ रहा है, हमको एक्स्ट्रा कॉस्ट पड़ रही है सिक्स की, मैंने लिख लिया। यहां से स्टार्ट किया, प्लस पे एट का इफेक्ट पड़ा यानी पॉजिटिव एट, यहां पे मेरे को माइनस का इफेक्ट पड़ेगा तो मैंने यहां पे लिख लिया माइनस वन, और माइनस वन का क्या मेरे को माइनस एट पड़ रहा था मुझे इफेक्ट, यहां पे प्लस वन है, यहां पे प्लस सेवन पड़ेगा, यहां पे माइनस वन है तो माइनस सिक्स हो जाएगा, और इसके बाद एट माइनस एट इज जीरो, सेवन माइनस सिक्स इज वन। तो अब हम सबने देख लिया कि हमारे पास कोई भी नेगेटिव वैल्यू नहीं आई है, यानी कि हमारा जो सोल्यूशन हमने फाइंड किया है वो ऑप्टिमल सोल्यूशन है। पहले वो ऑप्टिमल सोल्यूशन था या नहीं था हम नहीं बता सकते थे, क्यों, क्योंकि हमारे पास हमने उसको चेक नहीं किया था, क्या पता किसी अनएलोकेटेड सेल वैल्यू पे कुछ एलोकेशन अगर ओवर होती तो उसकी वैल्यू चेंज हो जाती। लेकिन अब हमने सारे अनएलोकेटेड सेल्स पे वैल्यू पुट करके देख लिया है, हमारा जो भी सोल्यूशन है 565 इज गिविंग अस द बेस्ट सोल्यूशन, ओके, दिस इज ऑप्टिमल सोल्यूशन, दिस इज द वे वी आर गोइंग टू यूज स्टेपिंग स्टोन मेथड इन विच वी आर स्टेपिंग ओवर द सम वैल्यूज एंड कॉस्ट एंड जस्ट गोइंग टू अ फॉर्म अ लूप एंड देन वी आर गोइंग टू कॉस्ट द एडिशनल चेक द एडिशनल कॉस्ट, इफ वी आर गेटिंग अ नेगेटिव वैल्यू देन इट इज ओके फाइन, वी आर वी कैन सॉल्व रिड्यूस अवर कॉस्ट, इफ वी आर गेटिंग द पॉजिटिव वैल्यू वी कांट डू टू वी कांट पुट इट टू इंक्रीज अवर रिजल्ट वैल्यू, दैट मींस वी आर ऑलरेडी फाइंड अवर वी हैव ऑलरेडी फाइंड अवर बेस्ट वैल्यू, ओके। तो हमको यही चेक करना है, वापिस से एक बार हिंदी में बता देता हूं, यहां से अपने जो भी मैं सेल लूंगा वहां से शुरू करना है और उन सेल्स के थ्रू विजिट करना है जहां पे कुछ एलोकेशंस हो रखी हैं, जहां पे एलोकेशंस नहीं हुई है मैं उन सेल्स को यूज नहीं करने वाला, ओके। और हर सेल के कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी एडिशनल कॉस्ट होगी प्लस माइनस सक्सेसिवली चलते रहेंगे और उनकी वैल्यूज को मैं कैलकुलेट करता रहूंगा। अब हम क्या करते हैं, इस प्रॉब्लम को थोड़ा आगे और एक्सपैंड करते हैं। नाउ Let us move one step further. What we are going to do is, let me erase this for you. We are going to solve this problem, again this matrix, by, first we have solved it by VAM method, now we are going to solve it by LCM method, okay? Let us see what we are getting the cost of transportation cost, then we will try to see if we can
reduce that cost or not? Because if through VAM what we have got 565, we are not able to reduce that. This means this is our optimal solution. We can guarantee that this is our optimal solution because we are not able to reduce it. Now let us do it by LCM method, least cost L method. Then we are going to check if we can reduce it further or not. Okay? Let us see now. After solving this by least cost method, we are getting the transportation cost as rupees 590. Okay? You know how to solve a problem using least cost L method. Okay? If you don't know about it, you can go back and watch my previous video. Let us see now. After solving this same matrix by least cost method, I am getting the solution as 590. If you will solve it, you can get the same result. If you solve it by northwest corner method, you may get some other result. Okay? For the VAM, I have got the result as 565. That means our optimal solution was rupees 565. We have proved that why it was optimal solution, because we were not able to reduce our transportation cost. Now, this is not optimal solution, we all know, because we have already solved and find that rupees 565 was our optimal solution. This is not optimal solution. Let us make it as optimal solution and see how stepping stone solution would be working on this problem. Okay, same thing I am going to do. I have to find the unallocated cell 9, 4, 5 and 8. These are unallocated cells. Now I have to allocate 1 empty cells and compute the additional cost. Okay. Now I am going to allocate 1 in this cell, then I am going to calculate the additional cost. If there is a positive result, I am not going to take that because it is already the best solution for that. If there is a positive result, it is going to increase my value, I am going to ignore that result. If I am getting a negative value, it means I can reduce my result by some value, okay? That I am going to take, okay? Because that result is going to affect my solution. It is going to make the solution optimum. Let us do that. In the very first step, what we are going to do for first row, second column, production cost. We are going to find first row, second columns, production cost. What I am going to do, you all know better than me. I have to put 1 here plus 1. Now I have to start from here or here and come back to my same position. Now what I am going to do is, I am going to move here. Let me use another pen. I am going to move here, then I am going to move from here to here, then I am going to move here, then I am going to move back to my original cell. Okay, this is the loop we have formed. Ab isse kya ho raha hai mera? If demand or supply changes ho rahe hain, 40, 25 or 35, ye problem hai. Ye mera supply hai aur ye demand hai 30, 30 or 40. जिन लोगों को LCM नहीं आता है वो पीछे जाके पीछे वाली वीडियो में LCM मेथड देख सकते हैं. ओके, आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट इन ग्रेट डिटेल. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, फ्रॉम दिस आई कैन मूव हियर, हियर एंड हियर. इन दिस वे वी आर ट्रांसफर्ड बैक टू, वी आर कमिंग बैक टू अवर सेम एलिमेंट फ्रॉम वेयर वी हैव स्टार्टेड. नाउ दिस प्लस 1 इज गोइंग टू इंक्रीज द डिमांड बाय 40. आई हैव टू रिड्यूस इट अगेन सो दैट इट इज बिकम बैलेंस्ड. Now I reduce it by 1, then it is the same. Now it has been reduced to 39. Now I have to increase it again. Minus, plus, plus, minus, plus. Now again it is going to be subtracted because I have already told you these are going to change our supply and demand and we have to keep them balanced. Now it is going to minus, then it is positive. Okay. Now in this way we have reached back to our same cell. Let us calculate the production cost. इस प्लस वन का क्या इफेक्ट रहेगा, इस वन का प्लस वन का क्या इफेक्ट रहेगा, ये हमारी कॉस्ट को पॉजिटिव 9 से इंक्रीज कर देगा, 9 इंक्रीज कर देगा. नेक्स्ट में माइनस आने वाला है, ये माइनस वन क्या करेगा, माइनस 7 हमारे प्रोडक्शन कॉस्ट पे इफेक्ट डालेगा. ये वाला क्या करेगा, पॉजिटिव 6 का इफेक्ट डालेगा. नेक्स्ट वाला माइनस 5 का इफेक्ट डालेगा. अब मैं क्या करूंगा, इनको कैलकुलेट करूंगा. 9 माइनस 7 इज 2, 2 प्लस 6 आर 8, 8 माइनस 5 इज 3. We are getting a positive value. We are simply going to ignore that. Let us see the another unallocated cell. Let us check for another unallocated cell. Let me remove this first. Okay. Now, let us check the same for this 4. This 4 means for second row, first column, production cost. Okay. इस फोर पे मैं क्या करूंगा, एलोकेट 1 इन एम्प्टी सेल एंड कैलकुलेट द एडिशनल कॉस्ट. इसमें मैंने 1 एलोकेट कर दिया. अब इस 1 का क्या इफेक्ट होगा, ये वाला इंक्रीज होगी 31 से.
अब मुझे यहां से स्टार्ट करना और वापस यहीं पे आना, अगर मैं यहां से स्टार्ट करूं यहां पे यहां जाऊं फिर मैं यहां नहीं आ सकता, इसलिए मैं इसको कैलकुलेट नहीं करूंगा क्योंकि हमको अनएलोकेटेड सेल नहीं लेना। मैं यहां से यहां जाऊंगा, यहां जाऊंगा, यहां जाऊंगा, यहां जाऊंगा, यहां जाऊंगा और मैं वापस यहां पर आ जाऊंगा, ये मेरा वे काम कर लेगा। ओके, अब मैं क्या करता हूं, यहां से मुझे पता चल गया मैं कहां जा सकता हूं, मुझे एक लूप फॉर्म करना है, यहां से मैं यहां जा सकता हूं, यहां से मैं यहां जा सकता हूं, यहां से मैं यहां जा सकता हूं, यहां से यहां, यहां से यहां और यहां से वापस अपने सेल में। ओके, ये आपका क्या बन जाएगा, लूप बन जाएगा। नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू डू द सेम थिंग वी आर डूइंग, पॉजिटिव माइनस वन प्लस वन माइनस वन प्लस वन माइनस वन एंड प्लस वन, वी आर अगेन बैक टू द सेम सेल। अब हम वापिस इस सेल में आ गए, अब हम कैलकुलेट करते हैं इसका हमारी मैट्रिक्स पे क्या असर पड़ने वाला है, क्या एडिशनल कॉस्ट आ रही है। प्लस वन का क्या इफेक्ट पड़ेगा, फोर का इफेक्ट पड़ेगा। माइनस वन का क्या इफेक्ट पड़ेगा, माइनस एट का इफेक्ट पड़ेगा। प्लस वन का क्या इफेक्ट पड़ेगा, पॉजिटिव सेवन का इफेक्ट पड़ेगा, माइनस वन से माइनस सिक्स का, यहां से पॉजिटिव फाइव का और यहां से माइनस थ्री का। ओके, नाउ मैं क्या करूंगा, इसको कैलकुलेट कर लूंगा, फोर माइनस एट इज माइनस फोर, माइनस फोर प्लस सेवन इज थ्री, थ्री माइनस सिक्स इज माइनस थ्री, माइनस थ्री प्लस फाइव इज टू, टू माइनस थ्री इज माइनस वन, दिस इज द थिंग। ओके, ये हमको एक ऐसा एलिमेंट मिल गया जो हमारी इस कॉस्ट को 590 को कम कर सकता है। अब हमको क्या करना है, अब हम आगे चलेंगे, वी आर गोइंग टू मूव फॉरवर्ड एंड चेक इफ देयर इज सम अनदर सेल दैट इज गोइंग टू रिड्यूस अवर कॉस्ट और नॉट। ओके, फर्स्ट वी विल फाइंड दैट, देन वी विल थिंक सी व्हाट वी हैव टू डन नेक्स्ट, व्हाट वी गोइंग व्हाट वी हैव टू डू नेक्स्ट। लेट अस इरेज दिस अगेन एंड चेक अनदर अनएलोकेटेड सेल्स। नाइन हमने कर लिया है, फोर हमने कर लिया है, अब हम चेक करते हैं इस वाले सेल के लिए, फाइव वाले के लिए। ओके, फॉर द सेकेंड रो थर्ड प्रोडक्शन कॉस्ट। ओके, यहां पे मुझे फिर से पॉजिटिव वाले एलोकेट करना है। अब मैं फिर उन अनएलोकेटेड सेल्स पे जाऊंगा जहां पे एलोकेशन हो रखी है, ताकि मैं वापस अपने सेम लूप पे आ सकूं, मुझे लूप करके वापस से अपने सेम सेल पे आना है। तो मैं यहां से यहां जा सकता हूँ, यहां जा सकता हूँ, यहां जा सकता हूँ, वापस आ सकता हूँ। ठीक है, ये शॉर्टेस्ट लूप मुझे मिल जाएगा, यहाँ पे यहां गया, यहां गया और यहां से वापस आ गया। ओके, अब मुझे कैलकुलेट करना है इनमें इफेक्ट, इफेक्ट क्या रहने वाला, पॉजिटिव है तो यहाँ पे माइनस होगा, यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा। अब मुझे फिर से प्रोडक्शन कॉस्ट कैलकुलेट करनी है, प्रोडक्शन कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए इस पॉजिटिव वन से क्या इफेक्ट पड़ेगा, दिस पॉजिटिव वन इज गोइंग टू इंक्रीज बाय फाइव, दिस नेगेटिव वन इज गोइंग टू डिक्रीज द इफेक्ट बाय माइनस सिक्स, देन आई एम गोइंग टू इंक्रीज द इफेक्ट बाय पॉजिटिव फाइव, देन अगेन इट इज गोइंग टू हैव माइनस थ्री। अब इसको कैलकुलेट कर लेता हूं, फाइव माइनस सिक्स इज माइनस वन, माइनस वन प्लस फाइव इज फोर, फोर माइनस थ्री इज वन, अगेन अ पॉजिटिव वैल्यू, आई कांट यूज इट बिकॉज इट इज गोइंग टू इंक्रीज माय रिजर्व्स कॉस्ट, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। इसको छोड़ देते हैं, अब फिर से हम कैलकुलेट कर लेते हैं नेक्स्ट वैल्यू के लिए। अब हमारे पास नेक्स्ट अनएलोकेटेड वैल्यू रह गई है एट, यानी थर्ड रो फर्स्ट कॉलम वाली। अब उसके लिए हम फिर से अपना प्रोसेस रिपीट करेंगे, एलोकेट करेंगे वन और फिर से चेक करेंगे कि हमको कोई और नेगेटिव वैल्यू मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो अब मैं क्या करूंगा, अब इसमें मैं पॉजिटिव वन एलोकेट कर दूंगा। अब मुझे वापस यहां से स्टार्ट करना है और यहीं पे आना है और उन सेल्स को यूज करना है जहां पे एलोकेशंस कर रखी है हमने। तो इसको पूरा करने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, मैं यहां से जाऊंगा यहां पे, यहां से जाऊंगा यहां पे, यहां से जाऊंगा यहां पे और यहां से आ जाऊंगा यहां पे। ओके, अब इस का इफेक्ट क्या रहने वाला है, पॉजिटिव वन है तो यहाँ पे बैलेंस करने के लिए मुझे नेगेटिव करना पड़ेगा, यहाँ माइनस वन, यहाँ फिर से पॉजिटिव वन, यहाँ माइनस वन और यहां से मैं वापस आ जाऊंगा लूप में। लेट अस कैलकुलेट द वैल्यूज फॉर थर्ड रो फर्स्ट कॉलम प्रोडक्शन कॉस्ट। ओके, अब यहां पे चेक करते हैं, यहां पे क्या है, पॉजिटिव वन, ये पॉजिटिव वन से क्या इफेक्ट पड़ेगा, एट का इफेक्ट पड़ेगा। इस नेगेटिव वन से क्या इफेक्ट पड़ेगा, नेगेटिव एट का इफेक्ट पड़ेगा। साइन यहां से उठाना है, वैल्यू यहां से उठानी है, साइन यहां से उठाना है, वैल्यू यहां से उठानी है, साइन यहां से उठाना है, वैल्यू यहां से उठानी है। ओके, चेक कर लेना इस चीज को, गलत नहीं करना, माइनस एट और इसके बाद क्या आ जाएगा,
माइनस वन से क्या इफेक्ट पड़ेगा, माइनस सिक्स का, माइनस सिक्स के बाद यहाँ पे मुझे सॉरी आई थिंक आई हैव मिस समथिंग, पॉजिटिव वन पे एट का इफेक्ट पड़ा, माइनस वन पे माइनस एट का पड़ा, पॉजिटिव वन पे सेवन का इफेक्ट पड़ा, माइनस प्लस माइनस, ओके प्लस माइनस, अभी वहां से फिर से प्लस का आने वाला है, यहाँ पे सेवन का पड़ेगा इफेक्ट और यहाँ पे माइनस सिक्स का। अब इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं, एट माइनस एट इज जीरो, सेवन माइनस सिक्स इज वन, ओके इट इज अगेन अ पॉजिटिव वैल्यू। वी आर नॉट गोइंग टू गेट द ऑप्टिमल सॉल्यूशन बाय यूजिंग दिस सेल बिकॉज इट इज गोइंग टू इंक्रीज अवर वैल्यू। नाउ वी हैव फाइंड माइनस वन, ओके दिस कैन इंप्रूव अवर सॉल्यूशन। नाउ as we all know, at the position second row first column, that is this position, we have find the value as negative 1, okay? Now this we can use to reduce our solution, that is we have found by LCM method to reach to optimum solution. Now let us see that how to do so. Let me, the very first thing I am going to do, let me use a theta here. I am going to use a value that is theta here, because I am using theta here. You can use x, y, whatever you like. I am using theta here. Now what that theta means? This theta means the maximum value you can allocate in this cell, the maximum value, okay? The maximum value you can allocate in this cell. तो अब जो भी मैक्सिमम वैल्यू आप इसमें एलोकेट कर सकते हो वो आप मैंने मान ली है कि वो थीटा है, ठीक है। अब मैंने ये क्यों माना है, क्यों, क्योंकि ये सेल मुझे माइनस वन मिला है, मुझे पता चल गया है कि इस सेल में कुछ भी मैं चीज पुट एलोकेट करूंगा, कुछ भी अगर ये जैसे ये एलोकेशन है इसमें कुछ एलोकेशन में डालूंगा तो ये सेल मुझे ऑप्टिमल सोल्यूशन तक पहुंचा देगा, ठीक है, इतना मुझे पता चल गया। अब वो क्या वैल्यू होगी उसको हम फाइंड करते हैं। यहां पे अगर मैंने कुछ ऐड किया, जैसे मैं पहले वन ऐड कर रहा था, यहां पे मैंने ऐड कर दिया प्लस थीटा कर दिया, अब मैंने यहां पे प्लस थीटा कर दिया तो मैं यहां पे क्या आ जाएगा, माइनस थीटा, यहां पे प्लस थीटा, यहां पे माइनस थीटा, यहां पे प्लस थीटा और माइनस थीटा, और यही हमारा लूप भी था जब हमने ये सब सॉल्व किया था, तब हमारा यही लूप भी था, यहां से हम यहां गए थे, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां और यहां से हम अपने वापिस सेल पे पहुंच गए थे। ये हमारा तब क्या था, लूप था, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इन द नेक्स्ट स्टेप व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू पुट द वैल्यूज ऑफ थीटा स्टार्टिंग फ्रॉम वन, ओके। अब मैं थीटा की वैल्यू वन डालूंगा, टू डालूंगा, थ्री डालूंगा, फोर डालूंगा, फाइव डालूंगा, तब तक मैं थीटा की वैल्यू डालता जाऊंगा जब तक कि मैं इन नेगेटिव वैल्यूज में से किसी को जीरो नहीं कर देता, ठीक है, इन नेगेटिव वैल्यूज में से किसी को जीरो नहीं कर देता, और मैं उस नेगेटिव वैल्यू को जीरो करूंगा जो मेरे पास सबसे पहले आएगी, इस केस में 25, ठीक है। थीटा की वैल्यू जब हमारे पास 25 आएगी तब ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। और यहां से मैं कहां से स्टार्ट करूंगा, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, और वो थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होने वाली है जो मैं इसको एलोकेट कर दूंगा, ठीक है। लेट अस सी व्हाट वी आर गोइंग टू डू, लेट मी मेक अ सेपरेट टेबल, सॉरी सेपरेट मैट्रिक्स, ओके। यहां पे क्या है, एट, यहां पे है फोर, यहां पे है एट, यहां पे है नाइन, यहां पे है थ्री और यहां पे आ गया फाइव, सेवन फाइव और सिक्स, ओके। और यहां पे मैंने क्या कर दिया, थीटा को मैंने क्या मान लिया, मैं थीटा की वैल्यू स्टार्ट कहां से करूंगा, थीटा इक्वल टू वन टू थ्री स्टार्ट करते जाऊंगा तब तक 25 तक, जहां माइनस वाले जो भी माइनस वाली एलोकेशन होगी हम उस पर काम करेंगे, माइनस की है ये एलोकेशन, 30 माइनस 30 ना आ जाए, 25 माइनस 25 ना आ जाए, इन तीनों में से लीस्ट वैल्यू मैं लूंगा, माइनस वाली एलोकेशन से लीस्ट वाली वैल्यू लूंगा, और लीस्ट वैल्यू क्या है यहाँ पे 25, थीटा की वैल्यू 1 से लेके 25 तक मैंने पुट कर दी, मुझे पता चल गया इस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू इस सेल के लिए क्या आने वाली है 25, यहाँ पे मैंने एलोकेशन कर दी किसकी 25 की, अब इसमें 25 की एलोकेशन होगी है तो 30 माइनस 25 इज 5, और यहाँ पे क्या आ जाएगा 10 प्लस थीटा, 10 प्लस 25 इज 35, ओके। और यहां पे 30 माइनस 25 इज 5, 5 प्लस 25 इज 30, ओके, 25 माइनस 25 इज 0, होम से लिखने की कोई नीड नहीं है। अब आप देख सकते हो
आपको चेक करना है कि आप अच्छे से सोल्यूशन सॉल्व किया कि नहीं किया, या तो आपने कोई गलती नहीं की है, उसके लिए आप क्या कर सकते हो, अपनी डिमांड और सप्लाई को देख सकते हो। यहां पर देखो 35 + 5 = 40, 25 यहां पर 25 ही है, हमारे पास कुछ नहीं है, ये जीरो हो चुका है, और 35 यहां पे थी, और यहां पे क्या होगा 30 + 5 = 35। सेम आप अपनी डिमांड को भी देख सकते हो, 5 + 25 = 30, यहां पे आ जाएगा 30 और यहां पे आ जाएगा 40। ठीक है, सेम डिमांड और सेम सप्लाई आपको मिल गई है, इसका मतलब हमने अच्छे से अपना सब सॉल्व किया बिना किसी मिस्टेक के। ठीक है, यहां पे फिर सीखने वाली चीज क्या है, यहां पे जब मैंने अपना माइनस वाला सेल फाइंड कर लिया, ये पोजीशन 2 - 2 सेकंड रो फर्स्ट कॉलम पे मुझे माइनस वाला सेल मिला था, इन दैट सेल आई हैव पुट एलोकेटेड अ वैल्यू एज थीटा, थीटा के बाद जो भी मेरा लूप था उसके अकॉर्डिंग मैंने वैल्यूज पुट की, माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस, यहां से मैं आया था, और उसके बाद मैं मिनिमम वैल्यू देखूंगा इन तीनों माइनस वाली एलोकेशन पे, किस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू पे मेरा रिजल्ट किसी एलोकेटेड सेल वैल्यू पे जीरो हो जाएगा, एलोकेटेड सेल वैल्यू जो हमने यहां पे एलोकेट किया है। यहां पे जब मैं 25 पे पहुंचा, मैं इसको जीरो कर सकता हूं, आप जैसे ही 25 पे पहुंचोगे आपको पता चलेगा कि यहां पे मैं इसको जीरो कर सकता हूं, अगर यहां पे 24 होता तो 24 पे पहुंचते पहले, तो 30 से 25 छोटा तो मैं 25 को जीरो कर दूंगा, नाउ 25 - 25 = 0, यहां पे थीटा इज वेयर टेकन द वैल्यू ऑफ थीटा एज 25, इट मींस थीटा की वैल्यू व्हाट वी हैव गॉट इज 25, थीटा इज 25, 25 - 25 = 5, यहां पे 25 आ गया, यहां पे 5 आ गया, 10 + θ = 5, 25 गिविंग अस 35, देन 5, देन 30, और 25 - 25 = 0, which we are no need to write, ओके? अब आपको समझ आ गया होगा कि हमने क्या किया, नाउ यू कैलकुलेट दिस, ओके, नाउ यू कैलकुलेट दिस, सी व्हाट वी आर गेटिंग इन रिजल्ट, लेट अस चेक, टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हमने सोल्यूशन स्टार्ट कहां से किया था, लीस्ट कॉस्ट मेथड के, हमने एलोकेशंस लगा ली थी, मैंने सॉल्व इसलिए नहीं कराया था क्योंकि हम सबने बड़े क्वेश्चंस कर लिए और हमको पता है कि लीस्ट कॉस्ट मेथड को कैसे सॉल्व करना है। अब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करनी है, 5 × 8 + 25 × 4 + 30 × 5 + 35 × 7 + 5 × 6, ओके, जब मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो मेरे पास आंसर क्या आने वाला है, मेरे पास आंसर 565 ही आने वाला है, दैट इज ₹565। देखो हमने 590 से, वी हैव स्टार्टेड फ्रॉम 590 एंड वी हैव रीच्ड टू 565, दिस वी कैन गारंटी दैट दिस इज अवर ऑप्टिमल सॉल्यूशन, हमने पहले भी चेक कर लिया इसको, व्हेन वी हैव सॉल्वड अ क्वेश्चन यूजिंग वैम्स मेथड, वैम्स मेथड हैज ऑलरेडी गिवन अस 565, दैट वाज अवर ऑप्टिमल सॉल्यूशन, हाउ वी कम टू नो दैट दिस वाज अवर ऑप्टिमल सॉल्यूशन, By solving that we are using stepping stone method, हमने each unallocated cell को value allocate की 1 की और उसके corresponding हमने positive negative सारे utilize करके हमने सारे cells की unallocated cells की value calculate की, उसके बाद हमने find किया था कि that the result optimum result was 565, in this case we have started from 590 and we have reached to 565, this is now the optimal solution, we can say rupees 565 is best solution which is used to generate transportation cost. This is the best transportation cost we can get by solving this matrix. I hope you have understand the stepping stone method. Okay, this was the phase 2 of the transportation problem. In the next video, we are going to solve Modi method. Okay, thank you.